Hello friends, welcome to Yogic and Modern Science. Today I am going to take a very important shlok of Bhagavad Gita. This is the 14th shlok of Chapter 5, in which Lord Krishna says that the Parameshwar or the Lord does not create any action or the actor or any kind of circumstances. Now these things are created only by or only due to the different natures of things. There are so many different natures. We human beings, each and every human being has got different natures, okay, due to different guna and different karma and sanskars. So in this way we are all different. Similarly, all the animals, plant kingdoms, everything, they all have got different kind of natures. And their different natures are also due to the different place and time, you know, the where they are located and when they exist. These two important factors, okay, they are very very significant in determining their nature. So whatever is being created in this whole universe, it is only due to the different natures of things, not due to the Lord Krishna. So Lord Krishna says, I have not created, I have neither created the actors, different types of organisms, okay, nor their actions or nor any kind of circumstances. So I am neither in actors or actions or circumstances, I have nothing to do with whatever is happening. But my presence is everywhere, and due to my presence everything is being created, but these things are being created only due to the different natures. This is what Krishna is saying. Now if we look at this shloka from the yogic science point of view, then from the yogic science of point of view, we can say that the mool or the original principles does not participate in any kind of manifestation or in any kind of rachana, right? So mool remains intact, and beyond the mool, when things start taking shape, right, then that mool has nothing to do with its creation, but in the whole creation mool is present. Right, the you can say, in other words, the photocopy of that mool remains present in every creation, every kind of creations. Okay, so from the yogic point of view, again, we will try to explore and explore the meaning of this shloka from Sharmaji. Sharmaji's ये जो 14वां श्लोक है ये भगवत गीता का, जिसमें भगवान कहते हैं कि परमेश्वर न तो कर्मों को, न कर्तापन को और न कर्मों के फल के संयोग को भी रचता है, बल्कि स्वभाव ही स्वभाव से बरत रही है। तो इस श्लोक का योगिक साइंस की दृष्टि से क्या अर्थ हो सकता है? योगिक साइंस, जैसे योगिक विज्ञान आध्यात्मिक विज्ञान है, और आध्यात्मिक विज्ञान में अभी आपने बताया जो मूल थ्री प्रिंसिपल हैं, वो थ्री प्रिंसिपल तो हर जगह पर मौजूद हैं, चाहे वो एक प्रकार हो और चाहे वो नाना प्रकार हो। तो नाना वो सभी जगह पे वो थ्री प्रिंसिपल जो हैं, आत्मा, परमात्मा, जीव आत्मा, जिन्हें प्राकृतिक और नेचर प्राकृतिक भी अंडे को बोलते हो, वो चीज़ तो हैं वहाँ मौजूद। मगर जहाँ परमेश्वर शब्द आ रहा है यहाँ इसमें श्लोक में, कि परमेश्वर जो है वो कर्ता को भी नहीं छूता है, फल को भी नहीं छूता है, और वो कर्म को भी नहीं छूता है। तो ऐसे ही वो छूता इसलिए नहीं क्योंकि उसका जो परमेश्वर है, परमेश्वर की जो एक्शन है, उसका जो परमेश्वर की एक चेतन शक्ति है, चेतना चेतन शक्ति वो एक इस तरीके की है कि उसे किसी तरीके का बाहरी जो स्वभाव है उसका,
जीव का स्वभाव है या कोई है, वो इससे वो प्रभावित नहीं होता। उसका काम सिर्फ चेतना देना, आगे सभी जितने भी सिस्टम बॉडी के हैं या जितने आपके ब्रह्मांड के सिस्टम हैं उनमें सब में वो चेतना से वो उनकी चैतन्यता मौजूद रखता है। बाकी उससे कर्तापन और आप उसके फल और आप उसके क्या नाम स्वभाव, ये उससे उसका कोई लेना देना नहीं है। मगर इन कर्ता में और उसके फल में हर जगह पर वो चीज़ वहाँ मौजूद है कि कौन सा कौन जो परमेश्वर शब्द आया है इसमें, परमेश्वर वहाँ मौजूद है। जैसे मैंने एक अभी आपने मूल में जो उदाहरण दिया कि वो मौजूद है, ये बिल्कुल सही है। मूल, अब मूल जिनको समझ में नहीं आया है तो उसको थोड़ा मैंने नॉर्मल करके अगर मैं समझाऊं तो एक काल्पनिक, हम इस ब्रह्मांड को मूल के अलावा एक काल्पनिक बोलते हैं, तो ब्रह्मांड में जो काल्पनिक है, जैसे मेरा शरीर है ये काल्पनिक है और मेरे शरीर का जो केंद्र है और मेरे शरीर की जो स्थिति है और समय है, इसमें थोड़ा ये इसके कारण परिवर्तन है। आज मैं इस शरीर में, आज मैं एक धर्म का एक बना रहा हूँ कि भाई ये एक एपिसोड बनाया कि जो धार्मिक गीता पे चर्चा कर, हो सकता है कि मैं 100-200 साल के बाद में जब इसी कलयुग का कोई टाइमिंग ज़्यादा हो जाए और तो उस वक़्त हम कोई अत्याचारी के रूप में आपके सामने रहें, क्योंकि उस वक़्त का समय टाइमिंग जो हम कह रहे हैं कि समय और स्थिति और ये जो परिवर्तन होती हैं बदलाव करती हैं, इससे हमारा स्वभाव हमारा उससे ही होता है और उससे प्रभावित होता है। तो हम अपने स्वभाव को उसी तरीके, हम दो आदमी साथ में बैठे हैं मगर हम दोनों आदमी का स्वभाव अलग अलग है और दोनों आदमी के स्वभाव अलग है, क्योंकि इन आपकी स्थिति अलग है, मेरी स्थिति है, आपका टाइमिंग अलग है, मेरा टाइमिंग अलग है। तो ये उसका एक परमेश्वर की जो गति, जहां हम बता रहे हैं कि परमेश्वर इनमें लिप्त नहीं रहता। तो इसी, जब हमने शरीर की बात करी, अब हम बात करते हैं एक शरीर में चलती हुई श्वास की, कि जो हमारी श्वास चल रही है शरीर में, ये हम ये बोल पा रहे हैं, एपिसोड बना रहे हैं सिर्फ श्वास की वजह से, कि श्वास अगर ना हमारी श्वास रुक जाए अगर तो हम तो मुर्दा हो जाएंगे, तो फिर एपिसोड कैसे बनेगा। तो श्वास चल रही है, श्वास मेरी कभी नहीं ये कहती कि एपिसोड बनाएगा या कोई सात्विक बात करेगा, दान करेगा या तो कोई भोजन बांटेगा या क्या करेगा, तो मैं कम चलूँगी या ज़्यादा चलूँगी, नहीं, ये कभी नहीं कहती है। तो इसलिए वो हर जगह पर एक जैसी चलती है। अगर हमारे हाथ में छुरी रहे, मैं किसी की हत्या करूँगा तब भी मेरी सांस चलेगी, अगर धर्म करूँगा तब भी मेरी सांस चलेगी। सांस इससे अछूती है आपके कर्मों से। तो हमने जहाँ पर इस श्लोक में संबंध परमेश्वर का आ रहा है, तो परम ईश्वर मतलब परम माने सुप्रीमो, जो बड़ा है सबसे, और ईश्वर जो इसके स्वर अर्थात सुषुम्ना और ईड़ा पिंगड़ा जो इसके स्वर हैं, ये स्वर जो इसके लगातार चल रहे हैं, ये जो स्वर अब आपस में स्वर बदलते भी हैं, ये स्वर हैं तो सभी आपके स्वभाव भी हैं, कर्ता भी है और आपके कर्मों का फल भी है, तब तो है। अगर ये स्वर ही नहीं रहे तो कुछ नहीं हो सकता। मगर आपके कर्ता और आपके फल और आपके स्वभाव, इसका कोई लेना देना परमेश्वर से नहीं, हमारे स्वर से इसका कोई लेना देना नहीं। उसका कार्य स्वर चलाना, वो स्वर चला रहे हैं, चल रहे हैं, बाकी हाथ पैरों का काम है और बुद्धि का काम है, मन बुद्धि चित्त अहंकार का काम है कि वो कैसा करते हो, वो तुम जानो, तुम्हारा काम है, भरो जा करके, या जा करके आप बहुत अच्छा काम करो तो उसके आप फल अच्छे लाओ, बुरे काम करो तो बुरे फल लाओ, इसका उससे कोई लेना देना नहीं है। तो ये हमारी ये जो योगिक आध्यात्मिक विज्ञान है, ये श्लोक का परमेश्वर का यहाँ पर इस तरीके से काल्पनिक संसार में वर्णन है इस चीज़ का। ओके, वन वेरी इंपॉर्टेंट थिंग माय डियर फ्रेंड्स, विश्वर्मा जी हैज जस्ट सेड टू थिंग्स आर वेरी वेरी इंपॉर्टेंट इन डिटर्मिनिंग आवर नेचर। वन इज द लोकेशन वेयर वी एग्जिस्ट एंड व्हेन डू वी एग्जिस्ट, व्हेन, वेयर एंड व्हेन, दीज टू थिंग्स आर वेरी इंपॉर्टेंट, लोकेशन, पोजिशन एंड टाइमिंग, राइट? सो दीज टू थिंग्स आर वेरी इंपॉर्टेंट इन द डिटर्मिनेशन ऑफ आवर नेचर।
So there are different natures all across the universe, in the whole existence, and these different natures, they are participating with each other and they are creating things, you know, they are being created, they are dying, they are, you know, taking birth, and everything is happening, okay. But the original thing or the Parameshwar remains intact. It has nothing to do whatever is happening. Whatever is happening is only due to their own different natures. Okay, this is what Lord Krishna is trying to explain to Arjuna. Okay, so the different natures determine the whole creation, not the Lord. Okay, this is the message of this shloka. Thank you very much.